बच्चे, इसे उठाने में थोड़ा मेरी सहायता करो ना। अच्छा। क्या तू मुझे हर समय परेशान करना बंद कर सकता है? रुक, क्या तू बिल्कुल दिमाग से पैदल है? इसको ऐसे ऐसे क्यों हिला रहा है? अब तुम क्यों हंस रही हो? आकर मेरी मदद करो, नहीं तो यहाँ पर मुंह मत फाड़ो।